स्वागत है आप सभी का। न्यूज इंडिया देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ नितिशा बंसल। और इस वक्त यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की कुछ कह रहे हैं, आइए सुनते हैं। Я впевнений, що це справедливо. Я впевнений, що ми на це заслужили. Я впевнений, що все це можливо. Вчора я говорив з президентами Португалії, Литви, з Еммануелем Макроном, президентом Франції, з президентом Польщі Анджею Дудою. Я особливо вдячен Анджею за нашу плідну роботу. Говорив з прем'єр-міністрами Бельгії, Іспанії та прем'єром Британії Борисом Джонсоном. Підтримка від нашої антивоєнної коаліції безумовна і безпрецедентна. Європа закрила небо для всіх російських літаків. Глобальний бізнес відмовляється від будь-яких зв'язків з російськими компаніями. Подивимось, чим закінчиться цей тиждень для російської валюти, яким буде падіння рубля. Поки продовжується це злочинне вторгнення в Україну, російська держава зазнає таких збитків, ніби війна пройшла і їхньою територією. Для чого все це вам? Для чого? Російським матерям, російським вчителям, російським підприємцям, просто звичайним людям. Для чого? Вже 4,5 тисячі російських солдатів вбито. Заради чого ви всі сюди прийшли? Заради чого колони вашої бронетехніки йдуть проти нас? З Криму. З нашого Криму. З Ялти, Євпаторії, Судак, Сімферополь. Це ж не назви військових таборів для танкістів. Ще раз. 4,5 тисячі вбитих російських окупантів. Бросайте вашу техніку і уходіть. Не вірте вашим командирам. Не вірте вашим пропагандистам. Просто спасайте ваші життя. Уходіть. Кожну годину ми присвячуємо посиленню нашої держави. Кожен, хто може долучитись до боротьби з окупантами, повинен це робити. Тому було ухвалено рішення непросте з моральної точки зору, але корисне з точки зору нашого захисту. В умовах воєнного стану учасники бойових дій, українці з реальним бойовим досвідом, будуть звільнені з-під варт і зможуть компенсувати свою провину у найгарячіших точках війни. Ще з деяких людей, учасників АТО, знімаються всі санкції. Ключове зараз – оборона. Коли я йшов в президенти, я говорив, що кожен з нас – президент. Бо ми всі відповідаємо за нашу державу, за нашу прекрасну Україну. А зараз так сталося, що кожен з нас – воїн. Воїн на своєму місці. І я впевнений, що кожен з нас переможе. Слава Україні! То Україн के президент Зеленський इस वक्त अपने देश की जनता को और साथ ही साथ मीडिया को संबोधित कर रहे थे और उन्होंने कहा कि यूक्रेन से रूसी सैनिकों की वापसी हो। और बैठक से पहले यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की का यह बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा कि यूक्रेन में सैनिकों जो सैनिक घुसे हैं उनकी वापसी हो, उन्हें वापस रूस बुलाया जाए। आपको बता दें कि लगातार यूक्रेन और रूस के बीच अब बातचीत की बात हो रही है। बेलारूस दोनों के ही डेलीगेशन पहुंच भी चुके हैं लेकिन रशिया ने यह कह दिया है कि हमले जारी रहेंगे, हमले नहीं रुकेंगे बातचीत के लिए। और इसी बीच बातचीत से बैठक से ठीक पहले यूक्रेन के प्रेसिडेंट सामने आए हैं और उन्होंने बयान दिया है। और चलिए अब रुक करते हैं उत्तराखंड से जुड़ी खबरों का। तो सबसे पहले बात करेंगे पुष्कर सिंह धामी जी की। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी यूक्रेन में फंसे उत्तराखंड के जो छात्र हैं उनकी वापसी के लिए लगातार वो प्रयासरत हैं। उनका कहना है कि सरकार भी इसमें साथ दे रही है। इसके लिए वो पूरे भारत सरकार और विदेश मंत्रालय से पूरे पूरे संपर्क बनाए हुए हैं। दलों में छात्रों के दल आए हैं, वापस आए हैं, जो भारत सरकार जिनको लाने का ला रही है
उनमें उत्तराखंड के भी लोग अलग अलग उसमें आए हैं। हम लगातार विदेश मंत्रालय के संपर्क में हैं। हमारा स्थानीय आयुक्त कार्यालय काम कर रहा है, हमारे नोडल अधिकारी काम कर रहे हैं। हम पूरी तरह से प्रयासरत हैं कि सभी को जल्दी से जल्दी सकुशल वापस लाया जाए। हाँ, सभी मैंने बीच में सभी अभिभावकों से भी बात की थी और उनके कुछ छात्रों से भी बात करी है और हमारा प्रयास है कि सभी सकुशल आए। सब हर प्रकार से हम प्रयास कर रहे हैं। रूस के साथ युद्ध के चलते यूक्रेन में फंसे उत्तराखंड के युवाओं को निकालने के लिए केंद्र और राज्य सरकार के बड़े बड़े दावों की पोल एक पिता ने खोल दी है। यूक्रेन से लौटी निशा के पिता ने सरकारी सिस्टम पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि उनकी बेटी निशा मेडिकल की छात्रा है और वो यूक्रेन से किसी तरह पड़ोसी मुल्क की सीमा तक पहुंची। यहां से केंद्र सरकार ने उसे रेस्क्यू कर मुंबई एयरपोर्ट तक पहुंचाया, लेकिन इसके बाद बच्ची को उसके हाल पर छोड़ दिया गया। पहले हमारा मतलब इवैक्यूएशन का मैसेज आ गया था कि 45 मिनट्स में आप रेडी रहो, तो हम नीचे गए। बसेस हम पे प्रोवाइडेड थी, बस पे हम डायरेक्ट बैठे। बस से हम सीधे रोमानिया बॉर्डर पे पहुँचे। रोमानिया बॉर्डर से हमने वहाँ पे वेट किया, हमारे डॉक्यूमेंटेशन वगैरह हुई और बॉर्डर पे पार करने में इतना आसानी से नहीं हो पाता तो थोड़ा टाइम लगा उधर। फिर रोमानिया से बसेज आई 3-4, उधर हम बच्चे बैठे, 240 बच्चे थे हम। और फिर उधर से हम गए एयरपोर्ट, उधर हमें इंडियन एम्बेसी के लोग मिले तो उधर उन्होंने भी हमारी हेल्प की। उन्होंने कहा कि तुम्हें कुछ भी चाहिए हो तो हमें बोलना, कुछ भी दिक्कत आए। उसके बाद हमें वहाँ से इंडियन एम्बेसी और कुछ और लोगों के द्वारा हमें आने। और यूक्रेन पर हमले के विरोध में हरिद्वार में कई सामाजिक संगठनों ने विरोध प्रदर्शन किया है। इस दौरान सेक्टर 4 के BHEL चौराहे पर जुलूस भी निकाला गया। यूक्रेन पर रूस के हमले की निंदा भी की गई। यूक्रेनी जनता का साथ दो, रूसी अमेरिकी साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, पुतिन बाइडेन मुर्दाबाद, पुतिन बाइडेन मुर्दाबाद, यूक्रेन में थोपे गए युद्ध का नाश, यूक्रेनी जनता का साथ दो, यूक्रेनी जनता का साथ दो, रूसी अमेरिकी साम्राज्यवाद मुर्दाबाद, पुतिन बाइडेन मुर्दाबाद। तो ये तस्वीरें हरिद्वार की है जहां पर रूस और यूक्रेन युद्ध के बीच युद्ध को रोकने के लिए प्रदर्शन किया गया है। लोगों ने सड़कों पर उतरकर, चौराहे पर उतरकर, BHEL चौराहे पर उतरकर रूस के खिलाफ प्रदर्शन किया है और युद्ध को जल्द से जल्द रोका जाए, यूक्रेनी जनता का साथ दिया जाए, इसके लिए यहां पर प्रदर्शन किया है। और ये सिर्फ उत्तराखंड की नहीं, दुनिया भर की इस वक्त तस्वीर है। खुद रूस को उसके घर में भी विरोध झेलना पड़ रहा है। उधर दिल्ली में विदेश मंत्रालय के दफ्तर के बाहर यूक्रेन में फंसे छात्र छात्राओं के परिजनों का लगातार प्रदर्शन जारी है। हमारे संवाददाता गौरव मिश्रा ने वहां के हालात का जायजा लिया और कुछ परिजनों से बात भी की है। इस वक्त विदेश मंत्रालय के बाहर मैं मौजूद हूं और मेरे साथ तमाम जो परिवार के सदस्य हैं, जो इनके बच्चे जो हैं वो खार्कीव में यूक्रेन में फंसे हुए हैं, लगातार वो अपने बच्चों को लेकर के परेशान हैं और विदेश मंत्रालय लगातार सुबह होते ही वो यहां पे आ जाते हैं और कोशिश करते हैं जानने की कि सरकार किस तरीके का जो काम है, जो ऑपरेशन गंगा चला रही है सरकार बच्चों को भारत लाने के लिए, वो किस तरीके से चल रहा है। ये बताइए कि आपकी जो बच्चा है जो वहाँ पे फंसा हुआ है, क्या परेशानियाँ आ रही हैं, क्या बातचीत आपकी हुई है? ऐसा है जी, वहाँ पे जो बच्चे बता रहे हैं, एक तो उनके पास अब खाने की समस्या आनी शुरू हो गई है। उनके पास उन्होंने स्ट्रोक किया था, लेकिन एक बच्चा, ये हम भी चाहें तो कितना स्ट्रोक कर सकते हैं आदमी, 4 दिन 5 दिन। 24 तारीख से ये बार शुरू हुई थी, बल्कि उन्होंने तो उससे पहले ही स्ट्रोक कर लिया था, क्योंकि उससे पहले भी ये डर लगा होता पता नहीं कब क्या हो जाए, एडवाइजी जारी कर दी थी। उसके बाद में उन बच्चों ने खुद ये अपनी टिकटें बुक करवाने के लिए वो कर दिया था, लेकिन टिकटें नहीं मिल रही थी, फ्लाइट ही नहीं मिल रही थी, तो कहाँ से आए। कह तो रहे हैं एडवाइजी जारी कर दी थी, लेकिन आए कैसे, वो बच्चे खुद अपनी समस्या बता रहे हैं, हम खुद अपनी समस्या बता रहे हैं बच्चे, और हम टिकट बुक करवाने की कोशिश कर रहे हैं, टिकट ही बुक नहीं हो रही थी। एयर इंडिया की फ्लाइट थी, वो एयर इंडिया की फ्लाइट जाती, जहाँ टिकट नॉर्मली 20 से 22 हज़ार 25 हज़ार का लगता था,
वो एयर इंडिया की फ्लाइट 70,000 से 1,25,000 के बीच। अभी जो बच्चे हैं वो क्या बता रहे हैं, कहाँ रखा गया उनको, क्या किस जगह पे उनको रखा गया, और तकलीफ आपने बताया खाने की भी है, कितने लोग उनके साथ हैं? ऐसा है जी, वो मेट्रो स्टेशन पे हैं इस समय, खारकीव के अंदर जितने मेट्रो स्टेशन हैं, हर मेट्रो स्टेशन पे 250-300 बच्चे हैं आज के टाइम पे। और वहाँ पे समस्या एक सबसे बड़ी ये भी है कि -2 डिग्री टेम्परेचर वहाँ पे रात को चला जाता है, हम यहाँ पे 4-5 डिग्री टेम्परेचर होता है तब हमारी हड्डियाँ कांप जाती हैं, तो -2 डिग्री पे वो बच्चे कैसे सर्वाइव कर रहे होंगे मेरी समझ में ये। आप कहाँ से आए हैं सर? मैं दिल्ली से ही हूँ। आप दिल्ली से ही हैं, ये बताइए लगातार जो भारत सरकार ऑपरेशन चला रही है बच्चों को लाने के लिए, रेस्क्यू किया जा रहा बच्चों को, इस बीच आपके बच्चे अभी भी वहाँ पे हैं, क्या बातचीत हुई आपके बच्चे से और आपने उनका हौसला बढ़ाया, बातचीत किया? देखिए बच्चे का हौसला बढ़ा रहे हैं, बल्कि बच्चे हौसला बढ़ाने का काम कर रहे थे अब तक, लेकिन अब जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है, उनका राशन खत्म होता जा रहा है, बंकर में उनको लॉक कर दिया गया है, पानी की व्यवस्था नहीं है, 300-400 बच्चों पर 2 या 3 वॉशरूम्स हैं, तो आप समझ सकते हैं वहाँ पर हमारी बहनें भी हैं, बेटियाँ भी हैं, तो उन लोगों के लिए किस तरीके क्या स्थिति बन रही होगी, उस ग्राउंड रियलिटी को केवल वही व्यक्ति महसूस कर सकता है जो उस स्थिति से निकल रहा हो। सरकार से क्या आप कहना चाहेंगे, क्योंकि एक तरफ हाई लेवल मीटिंग भी चल रही है, सरकार के 4-4 जो मंत्री हैं वो खुद उस जगह पे पहुंच रहे हैं, अलग अलग लोकेशंस पे उनको भेजा जा रहा है ताकि जब छात्रों को रेस्क्यू किया जाए तो उनको लगे कि भारत से कोई मंत्री आए, वो अपनी बातों को डायरेक्ट कन्वर्सेशन कर सके उनसे, तो क्या कहेंगे इस पे आप? देखिए मैं ये कहना चाहूंगा कि हर मुद्दे पर राजनीति करना अगर सीखना है तो भाजपा से सीखिए। ये जो 4 मंत्री भेजे जा रहे हैं केवल प्रचार के लिए भेजे जा रहे हैं, इससे ज्यादा कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आप एक बात बताइए कि अगर आप कुछ करना ही चाहते हैं तो यहाँ बैठकर आप एक्शन नहीं ले सकते, उसके लिए 4 मंत्री जाकर के क्या रेस्क्यू तो करवा रही है, वो 4 मंत्री जाकर क्या उस स्पॉट पर जाएंगे? अगर आपको काम करना है ना, देखिए 2 चीजें हैं, काम करना नहीं आता या काम करना नहीं चाहते। अगर काम करना नहीं आता तो हम लोग भी मदद करने को तैयार है, लेकिन अगर आपकी नीयत नहीं है, काम करना नहीं चाहते, तो कोई नहीं कर पाएगा। आपसे सर जानना चाहूँगा, क्योंकि तमाम लोग हैं, हरियाणा से हैं, कानपुर से हैं, दिल्ली से हैं, इस बीच जो सरकार की ये पहल है, एक तरफ रेस्क्यू कर रही है, लोगों को लाया जा रहा है, जो वहाँ की स्थिति बनी हुई है खारकीव और यूक्रेन की, इस बीच जो यहाँ के मिनिस्टर्स जा रहे हैं, उसे आप किस नज़रिए से देखते हैं जो गवर्नमेंट ये पहल कर रही है? गवर्नमेंट ने जो पहल किया ना, ये बहुत देर से की है, 5 दिन हो गए, इतना नुकसान हो चुका है। मैं तो कहता हूँ इसके लिए ना, मैं सरकार को और ज़्यादा शाबाशी देता कि ये आने वाले 5 दिन के बाद करते ये काम। अगर इतने ही दूरदर्शिता है, महिमा मंडन बहुत होता है मेरे इन माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का, मैं तो ठगा गया। मैंने तो इनके लिए बहुत लड़ाइयाँ की अपने रिश्तों में, अपने मित्रों में, कि बहुत अच्छा देश को नेतृत्व मिला है, लेकिन जैसे जैसे आपदाएं आई हैं, पिछला साल कोरोना और इस समय ये सबसे बड़ी आपदा, ये हमेशा 11th आवर तो छोड़िए, ये तो 13th आवर में जाके जागते हैं। अब 5 मंत्रियों को भेज देना या 4 मंत्रियों को भेज देना, क्या फ़ायदा होगा इससे? आपके पास खबरें पता नहीं आ रही है कि नहीं, हमारे पास तो खबरें वहाँ से स्टूडेंट्स भेज रहे हैं कि यूक्रेन के सैनिकों को तो जो वहाँ की रशियन ट्रूप्स है मार ही रहे हैं, अब इंडियन स्टूडेंट्स को भी उन्होंने मारना शुरू कर दिया रशियन ट्रूप्स ने। ये बात बच्चे वहाँ बता रहे हैं आपके जो वहाँ पे हैं? हमारे हाँ बच्चों की हमारे पास खबरें आई हैं, पोलैंड बॉर्डर के ऊपर जिनको बच्चों को भेजा गया था, वहाँ की सिक्योरिटीज ने, पोलैंड सिक्योरिटीज ने उन बच्चों को लातों से मारा, स्पेशली लड़कियों को। वो वीडियोज कल मैंने ट्विटर पर डालने की कोशिश की थी तो ट्विटर ने हटा दिया वो वीडियो मेरा। अब ये हमारी भारत की सरकार की अभिभावक होने के नाते एक सबसे बड़ी बात ये अभी आपकी है कि बच्चों को सुरक्षित सबसे पहले वापस लाया जाए, और ये जो चीजें चल रही हैं, एक गार्जियन होने के नाते आपको इनसे कोई लेना देना अभी नहीं? गार्जियन होने के नाते लेना देना तो ऑब्वियस है कि आदमी ना स्वभाव से स्वार्थी होता है। अब मैं इतना भी स्वार्थी नहीं हूँ कि मैं सिर्फ अपने बच्चे की परवाह करूँ, जितने 18,000-20,000 बच्चे हैं वो सारे मेरे भाई। मेरा नाम है सुनील शर्मा भारतीय, मैं भारतीय होने के नाते हर भारतीय की परवाह करता हूँ। आपके बच्चे अभी किस लोकेशन पे हैं, वहाँ कैसे फंसे पड़े हैं? और खारकीव एरिया में हमारे तकरीबन 2,500 बच्चे भारतीय फंसे पड़े हैं। मेरी 2 भतीजियाँ हैं वहाँ पर, उर्वशी कौशिक और रिया पराशर, उनसे बातें हो रही है ना, उनको खाना मुहैया हो रहा है, समस्या वही जो हमारी डेली नीड्स होती है वो नहीं पूरी हो पा रही है। इस रेस्क्यू के बीच तमाम जो इंस्टीट्यूशंस वहाँ पे हैं वो एक कन्वर्सेशन छात्रों के साथ जो कर रहे हैं, क्या उन बच्चों के साथ कोई कनेक्टिविटी इस तरीके की हो पाई कि अगले आने वाले घंटों में या दिनों में वो उनको वहाँ से रेस्क्यू करके जो फ्लाइट हमारी जा रही है उसके माध्यम से उनको इंडिया लेकर के आएंगे, इस तरीके की कोई बात? अभी तक लेटेस्ट जो मेरे भतीजियों से बात हुई थी, सुबह हुई थी, उनके तक अभी तक किसी ने भी अप्रोच नहीं किया, ना इंडियन एम्बेसी की तरफ से, और उधर हम यूक्रेन एम्बेसी को तो हम कुछ कह ही नहीं सकते। आपके बच्चों के साथ कितने और बच्चे हैं, कुछ संख्या उन्होंने बताई? खारकीव के एक मेट्रो स्टेशन में हमारे बच्चे फंसे हुए हैं, तकरीबन 250 के करीब वहाँ बच्चे ऑलरेडी हैं। अच्छा। और अब खाने पीने की समस्या होनी शुरू हो गई है, बच्चे बीमार हो रहे हैं। आप भाई सब कहाँ से आए हैं? मैं दिल्ली से हूँ। किस आपकी भी बात हुई होगी बच्चों से, क्या बता रहे हैं बच्चे, क्या चाह रहे हैं? मेरा बच्चा 3 दिन पहले पोलैंड बॉर्डर पे चला गया था,
बट उनको पोलैंड बॉर्डर में एंट्री नहीं मिली, उनको वापस हॉस्टल आना पड़ा। और उनको लेके कौन गया था पोलैंड बॉर्डर तक, वो खुद ही गए थे या वहाँ की लोकल जो सपोर्ट कर रहे हैं लोग? यूनिवर्सिटी की बस ने उनको 8 किलोमीटर पहले ड्रॉप कर दिया, उसके बाद पैदल वो बॉर्डर तक गए तो उनको बाई फुट उनको एंट्री नहीं करने दिया, फिर उनको वापस आना पड़ा। उनको क्या गाइडेंस दिया गया, क्या कहा गया? अभी गाइडेंस जब तक, क्योंकि सारे बॉर्डर से बहुत लंबा लंबा जाम लगा हुआ है, तो मेरी तो सिर्फ गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट है बातें ना करें। ग्राउंड लेवल पर रोज़ 500-700 बच्चे लाने से कोई काम नहीं हो रहा है। अगर वाकई में मेहनत करेंगे, काम करेंगे तो बहुत सारे बच्चे एक दिन में भी आ सकते हैं। सिर्फ यही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से कि काम करें, सिर्फ बात ना करें। बिल्कुल, तो तमाम जो परिवार के जो सदस्य हैं वो विदेश मंत्रालय जब सुबह जैसे ही सूरज निकलता है पहुंच जाते हैं और लगातार ये जानने की कोशिश करते हैं कि बच्चों को भारत में वापस लाने के लिए किस तरीके का ऑपरेशन जो है सरकार चला रही है। हालांकि इस बीच दो बड़ी जानकारी जो इन परिवारों ने दिया वो ये कि जो बच्चे हैं वो खार्किव एक मेट्रो स्टेशन है, वहाँ पर अपना एक पूरा जो उनका संगठन एक समूह है, तकरीबन 250 बच्चे हैं वो खार्किव मेट्रो स्टेशन पे फंसे हुए हैं और लगातार वो अपने अभिभावकों से बातचीत कर रहे हैं और गुहार लगा रहे हैं कि जल्द से जल्द उनको वहाँ से रेस्क्यू किया जाए। इस बीच प्रधानमंत्री लगातार अपने मंत्रियों के साथ हाई लेवल बैठक कर रहे हैं और अब 4 मंत्री हैं वो उनको अलग अलग लोकेशन पर इस पूरे ऑपरेशन के दौरान भेजा जा रहा है। कैमरामैन मोनिका के साथ गौरव मिश्रा, न्यूज इंडिया, दिल्ली। उधर उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने हरिद्वार में माता के मंदिर में पूजा अर्चना की और माता रानी को चुनरी चढ़ाई। इस दौरान उन्होंने प्रदेश के उन्नति और समृद्धि के लिए माता रानी से दुआ भी मांगी। उनको लाने का ला रही है, उनमें उत्तराखंड के भी लोग अलग अलग उसमें आए हैं। हम लगातार विदेश मंत्रालय के संपर्क में है, हमारा स्थानीय आयुक्त कार्यालय काम कर रहा है, हमारे नोडल अधिकारी काम कर रहे हैं, हम पूरी तरह से प्रयासरत हैं कि सभी को जल्दी से जल्दी सकुशल वापस लाया जाए। हाँ, सभी मैंने बीच में सभी अभिभावकों से भी बात की थी और उनके कुछ छात्रों से भी बात करी है और हमारा प्रयास है कि सभी सकुशल आए, सब हर प्रकार से हम प्रयास कर रहे हैं। और यूक्रेन के हालातों को लेकर भारत सरकार ने बड़ा फैसला किया है जिसमें 4 मंत्री यूक्रेन के पड़ोसी मुल्कों में जा रहे हैं, जहां जनरल वीके सिंह को पोलैंड की जिम्मेदारी मिली है, जिसको लेकर हमारे संवाददाता पीयूष शुक्ला ने जनरल वीके सिंह से बातचीत की है। यमन से ये देखिए, जब तक जमीन पे जाके देखेंगे नहीं तब तक मैं इसके बारे में जवाब नहीं दे सकता। और वहाँ के वातावरण में ये संभव है, इतना ठंड पड़ रही है? कोई बात नहीं, ठंड भी पड़ती है, गर्मी भी पड़ती है, सब जगह अलग अलग तरीके के लड़कों की गर्दन पर। मैंने आपको बताया ना कि उनको बताइए धैर्य रखेंगे। सर एक छोटा सा मेरा हो जाए, सर आप लगातार कई तरह के इस तरह मिशन, आप विदेश राज्य मंत्री थे तब भी आपने किए हैं और ये भी मिशन किया है, किस तरह से इस मिशन को देखते हैं? हर मिशन अलग अलग तरह का होता है, प्रधानमंत्री जी ने कुछ काम दिया है हमको, उसको जाके अच्छी तरह से कर पाए इसी उसके साथ जा रहे हैं। सर ये पूरी तैयारी लगभग हो चुकी है, वहाँ पर जो बच्चे हैं उनके अलावा गार्जियन परेशान हैं, उनको लेकर क्या कुछ कहेंगे? गार्जियंस को बोलिए थोड़ा ध्यान रखेंगे अपना। धन्यवाद, हमारे साथ बातचीत कर रहे थे जनरल बीके सिंह जो कि पूर्व विदेश मंत्री रहे हैं, सड़क परिवहन राज्य मंत्री हैं। उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि वो उन 4 मंत्रियों में से हैं जो जा रहे हैं पोलैंड और पोलैंड पहुंचकर वो वहां की स्थिति देखेंगे। यमन का ऑपरेशन बहुत सक्सेसफुल किया था उन्होंने, उसके बाद ये एक बड़ी जिम्मेदारी उन्हें दी गई है। न्यूज इंडिया आकाश के साथ अदस्त्र पीयूष शुक्ला, नई दिल्ली। तो इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है स्लोवाकिया से, किरण रिजिजू और हरदीप सिंह पुरी पोलैंड जाएंगे जनरल वीके सिंह। तो 4 मंत्री जो पड़ोसी राज्य हैं वहां जाने वाले हैं, वो कौन कौन से मंत्री किस राष्ट्र में जा रहे हैं वो हम आपको बता रहे हैं। जो पड़ोसी देश जाएंगे भारत के 4 मंत्री, हरदीप सिंह पुरी, ज्योतिरादित्य सिंधिया जाएंगे यूक्रेन के पड़ोसी देश और जनरल वीके सिंह, किरण रिजिजू भी जाएंगे भारतीयों को लेने के लिए। रोमानिया और मोल्दोवा जाएंगे ज्योतिरादित्य सिंधिया। स्लोवाकिया में किरण रिजिजू और हरदीप सिंह पुरी जाएंगे हंगरी। तो 4 मंत्री हमारे जा रहे हैं, जनरल वीके सिंह पोलैंड जाएंगे। और इसी बीच आपको ये भी हम दिखा रहे हैं कि किन देशों ने रूस के लिए अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। देखिए माल्टा, नॉर्थ
मैसेडोनिया, बेल्जियम और आइसलैंड ने अपना एयर स्पेस बंद कर दिया रूस के लिए। इसके साथ ही चेक रिपब्लिक, एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया और स्लोवानिया ने भी अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है रूस के लिए। इटली, कनाडा, पोर्टुगल, नॉर्वे, इन तमाम देशों ने रूस के लिए अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। यानी कि इंटरनेशनल लेवल पर सैंक्शंस लगातार जारी हैं, तमाम देश अपने एयर स्पेस बंद कर रहे हैं। जर्मनी, फ्रांस, ऑस्ट्रिया और रोमानिया ने भी अपना एयर स्पेस रूस के लिए बंद कर दिया है। स्वीडन, फिनलैंड, पोलैंड, डेनमार्क, ये तमाम वो देश हैं जिन्होंने कह दिया है कि रूस की कोई भी फ्लाइट हमारे एयर स्पेस से होकर नहीं गुजरेगी। आइसलैंड, माल्टा, नॉर्थ मैसेडोनिया, बेल्जियम, तमाम वो देश जिन्होंने अपनी एयर स्पेस बंद कर दी है रूस के लिए। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये इंटरनेशनल बॉर्डर की तस्वीरें हैं जहां पर लोगों का जमावड़ा लगा हुआ है। यूक्रेन से बाहर निकलने के लिए तमाम नागरिक अब पोलैंड, रोमानिया और हंगरी के बॉर्डर्स पर जमावड़ा उन्होंने लगाया है। इसके साथ ही साथ लंबी लंबी गाड़ियों की कतारें देखी जा रही हैं। आपको बता दें कि रूस के लिए बहुत सारे देशों ने अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। स्वीडन, फिनलैंड, पोलैंड, डेनमार्क, ये तमाम वो देश हैं जिन्होंने कह दिया है कि रूस की कोई भी फ्लाइट हमारे देश के एयर स्पेस से होकर नहीं गुजरेगी। आइसलैंड, माल्टा, नॉर्थ मैसेडोनिया, बेल्जियम, इन देशों ने भी अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। चेक रिपब्लिक, एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया, स्लोवानिया, इन तमाम देशों ने भी रूस के लिए अपने एयर स्पेस को बंद कर दिया है। और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये तस्वीरें दरअसल यूक्रेन के बॉर्डर की है जहां पर लोगों का जमावड़ा लगा हुआ है, लोग देश छोड़कर जाना चाहते हैं। 3 लाख से ज्यादा लोग अब तक यूक्रेन छोड़ चुके हैं। सभी बॉर्डर्स के यही हालात इस वक्त बने हुए हैं। तो लगातार सैंक्शंस जारी हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी एकजुट होती नजर आ रही है धीरे धीरे। हालांकि सीधे सैन्य दखल से तमाम देश बच रहे हैं, लेकिन आर्थिक सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं, इकोनॉमी पर चोट करने की कोशिश की जा रही है, साइबर हमले करने की कोशिश की जा रही है। इसी बीच जो है तमाम जो एयर स्पेस है वो तमाम देश बंद कर रहे हैं। तो हम आपको बता रहे हैं क्या कुछ इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पर हो रहा है, रूस के खिलाफ कैसे तमाम देश लामबंद हो रहे हैं। तो इन तमाम देशों ने जो है एयर स्पेस अपना बंद कर दिया है और लगातार सैंक्शंस बढ़ते ही जा रहे हैं। चेक रिपब्लिक, एस्टोनिया, पोर्टुगल, नॉर्वे, इटली, कनाडा, ये तमाम वो देश हैं जिन्होंने रूस के लिए अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। यानी रशिया की कोई भी फ्लाइट इन देशों के ऊपर से होकर नहीं गुजर सकेगी। तो हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से अब रूस को इंटरनेशनल दबाव का सामना करना पड़ रहा है, रूस की इकोनॉमी पर चोट की जा रही है। और इसी बीच देखिए रूबल का रेट भी घट गया है, इंटरनेशनल मार्केट में रूबल की कीमत भी गिरी है। इन तमाम देशों ने अपना एयर स्पेस बंद कर दिया है। स्वीडन, फिनलैंड, पोलैंड और डेनमार्क, यहां से रूस की कोई भी उड़ान नहीं जा पाएगी, कोई भी फ्लाइट नहीं उड़ेगी। आइसलैंड, माल्टा, नॉर्थ मैसेडोनिया और बेल्जियम के आसमान से भी रूस को जाने वाली या रशियन कोई भी फ्लाइट नहीं जा सकेगी। और चेक रिपब्लिक, देखिए ये मैप के जरिए हम आपको बता रहे हैं किस तरह से रूस अटैक कर रहा है। यूक्रेन खौफ में है इस वक्त और यूक्रेन से जो लोग बाहर की तरफ जा रहे हैं, चाहे वो भारतीय छात्र हो जिनको रेस्क्यू किया जा रहा है, जिनको इवैक्यूएट किया जा रहा है, चाहे वो यूक्रेन के नागरिक हो, वो पोलैंड की तरफ जा रहे हैं, हंगरी की तरफ जा रहे हैं और रोमानिया के बॉर्डर की तरफ जा रहे हैं। जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं उनको भी यही कहा गया है कि आप इन बॉर्डर्स के करीब पहुंचिए, स्पेशल ट्रेन चलाई गई है वहां पर इन जिनके जरिए बॉर्डर्स पर पहुंचना है उन्हें। तो ये मैप के जरिए हम आपको दिखा रहे हैं, देखिए किस तरह से हमला हो रहा है यूक्रेन पर। और ओडिशा, क्रीमिया, ये तमाम जगह हैं जहां पर लगातार हमले हो रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ रक्षा विशेषज्ञ गोपाल जी जुड़े हुए हैं, उनसे हम बातचीत कर लेते हैं। गोपाल जी स्वागत है आपका बहुत बहुत। देखिए हम लगातार ये देख रहे हैं कि रशिया भी अब घिरता जा रहा है, रशिया को इंटरनेशनल दबाव का सामना करना पड़ रहा है।
तमाम जो देश एयर स्पेस बंद कर रहे हैं, जो आर्थिक प्रतिबंध लगा रहे हैं, उन पर ये रशिया भी अब पलटवार कर रहा है। उसका कहना है कि मैं भी इंटरनेशनल जो प्रॉपर्टीज हैं उनको सीज करूंगा, उनको फ्रीज करूंगा, विदेशियों की प्रॉपर्टीज को हम फ्रीज करेंगे और हमें फर्क नहीं पड़ता है इस सब से। हालांकि चीन ने दूसरी तरफ इन तमाम सैंक्शंस का विरोध किया है। वो रूस के साथ इकोनॉमिक फ्रंट पर भी सामने, उसने पहले ही कहा है कि मैं रूस के साथ खड़ा हूं इस हमले में, और बार बार वो अपने करनी से, ये जाहिर भी करने से पीछे नहीं हट रहा है। देखिए, रूस के खिलाफ में जिस प्रकार से अभी बाकी देश इकट्ठे हो रहे हैं, लामबंद हो रहे हैं और अपने जो भी कार्रवाई कर रहे हैं, और यूक्रेन के साथ में मदद देने की बात कर रहे हैं, नाटो कंट्रीज अलग कर रही हैं, अमेरिका अलग कर रहा है, और अभी यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली की भी शाम को बैठक होनी है, उसमें भी निंदा प्रस्ताव लेकर के आने की बात कर रहे हैं, और तमाम चीजें जो चल रही हैं ये तो होना ही था जी। लेकिन ये शायद नहीं होता यदि पिछले 2 या 3 दिन के अंदर ही मामला सुलझ जाता और यूक्रेन नतमस्तक हो जाता और सरेंडर कर देता। और आप देखिएगा अभी जो एक यूक्रेन के अभी राष्ट्रपति जी बोल रहे थे थोड़ी देर पहले, बॉडी लैंग्वेज होती है, बॉडी लैंग्वेज से किसी भी आदमी का पता चलता है कि उसके अंदर की भावनाएं किस प्रकार से जागृत हो रही है। तो कुछ अब लगता है कि यूक्रेन के राष्ट्रपति जी की बॉडी लैंग्वेज में काफी फर्क है और काफी संतोषजनक लगते हैं। बिल्कुल, जिस तरह के इस बीच देश के उनके हालात हो गए हैं, हालांकि बहुत मजबूती के साथ यूक्रेन अब भी खड़े रहने की कोशिश कर रहा है, लेकिन जाहिर तौर पर यूक्रेन को जो नुकसान हो रहा है वो बहुत बड़ा है। गोपाल जी, आप हमारे साथ बने रहिएगा।